वाह, ये देखो ये क्या है? ओ, ये तो एक बेबी लग रहा है। लेकिन इसका सर कहाँ है? बेबी का तो सर होना चाहिए ना। हाँ हाँ, होना तो चाहिए, लेकिन ये बिना सर का कैसा लग रहा है? ओ, इसका सर तो पता नहीं कहाँ चला गया, लेकिन ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसका सर ढूंढते हैं, चलो देखते हैं कहाँ है। ओ देखो देखो, कहीं से रोने की आवाज आ रही है। ओ ये क्या? नो, ये तो गंदे जानवरों ने घेर रखा है। तुम गंदे हो लॉयन। ओ बदतमीज कहीं के, ये तो बहुत ही बुरे हैं। ओ इन्होंने तो बेबी की मुंडी यहाँ पे रखी हुई है। हाँ, ये टाइगर भी बहुत गंदा है। ये हाँ। बेबी की मुंडी को खा गई तो। ओहो, हमें ऐसा नहीं करने देना चाहिए। चलो चलो, इनको बचा लेते हैं हम। चलो हेल्प लेके आते हैं कहीं से। चलो चलो जल्दी चलो। हाँ हाँ, चलो चलो, लेकिन आसपास में पता नहीं मिलेगा कि नहीं मिलेगा कोई। चलो चलो। अरे मिल गया, ये देखो गन। मंकी मामा, हम आपकी गन ले जाएं क्या? हाँ हाँ, तुम ले जा सकते हो। प्लीज चलो, हमें अपनी गन दे दो। हम बेबी की हेल्प करना चाहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, तुम ले जाओ। तुम जल्दी से जाके बेबी को बचाओ। ठीक है, ओके, चलो चलो। उन गंदे जानवरों को मारते हैं। हाँ हाँ, जल्दी करो जल्दी करो। इस गन से जल्दी से दोनों को मार दो, इस बेबी को बचाओ। ओ डिशुम। चलो चलो, टाइगर। टाइगर डिशुम। ओ लॉयन को ही मार सकते हो। ओ चलो चलो चलो। ओह, ये देखो, वाह। हमने बेबी के सर को बचा लिया। अब हम थैंक यू मंकी ओ मामा। मंकी मामा, कितने अच्छे हो आप। अब हम बेबी के सर को लगा देते हैं। चलो ये चलो। देखो। ओ देखो देखो। ओह देखो, बेबी तो हंस रहा है। हाँ हाँ, हंस रहा है। ओ पहले जैसा हो गया है ना। हाँ, देखो कितना अच्छा लग रहा है। ओ ये क्या? ये तो एक बेबी की बास्केट है। चलो चलो, बेबी को बास्केट में रख लेते हैं। हाँ बेबी, तुम बास्केट में बैठना पसंद करोगे? ओ वाह, देखो बेबी कितना अच्छा लग रहा है बास्केट में बैठ के। हाँ, ग्रीन बास्केट अच्छी लग रही है ना। ओ ओह ये ये तो देखो। बेबी के टॉयज। ये हाँ। ट्रेन, वाओ, चलो स्माइली चलो, ट्रेन। बेबी को बहुत अच्छी लग देते रही हैं। है। ओ बेबी वाह। लो। वाह वाह, चलो चलो चलो, बेबी को देते हैं, जल्दी चलो। ओ कितने सारे खिलौने बेबी तुम्हारे, ओह देखो। झुंझुना है, ये तो बहुत प्यारा लग रहा ओ है। कितना अच्छे से बज रहा है ये। ओ ओ ये ये क्या? देखो, इसका पेट कैसे गुड़ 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 ओ गुड़ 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 अरे गुड़ कर रहा वाह, है। क्या बात है बेबी, कितना अच्छा खिलौना है तुम्हारे पास तो। वाह। कितना अच्छा लग रहा है इसका पेट घूमते हुए, है ना। हाँ हाँ, बहुत ही अच्छा लग रहा था। अरे बेबी को तो भूख लगी है। हाँ हाँ, चलो चलो, बेबी को कुछ खाने के लिए देते हैं। हाँ बेबी, आपको ये खाने हैं? ओ बेबी, तुम तो गिर गए थे। ओ कोई बात नहीं, चलो चलो। अरे खा लो, बहुत अच्छी है ये लो खा लो। ओ चलो बेबी, तुम ये खाओ। ओ बेबी, ये देखो पार्ले जी भी रखा है हमारे पास तो। चलो चलो, हम तुम्हें ये पार्ले जी दे देते हैं। हाँ, ये पाले जी तो बेबी को बहुत पसंद है। वाह, बेबी पार्ले जी खा के खुश हो गया। मजा आ गया। ओ वाह, बहुत बढ़िया बेबी, तुम बेबी तो बहुत ही हंस अच्छे रहा है, लग रहे हो। देखो कितना अच्छा लग रहा है ना बेबी। ओ क्यूट बेबी। ओ हाँ, बेबी। बेबी को तो मिर्ची लगी हो। नो। ओ ये क्या हुआ? चलो चलो, बेबी को पानी पिलाते हैं। गटक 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 गटक। ओ बेबी, तुमने तो सारा पानी पी लिया। वाह, कितने हाँ, अच्छे मजा हो तुम। है ना, बहुत मजा आया बेबी को। हाँ, बहुत मजा आया बेबी को। बेबी ने बहुत सारी चीज खा ली। चलो चलो, अरे वो बेबी को बेबी को घुमा के घुमाने लेके के आते लिए हैं। आते हैं, है ना। वाह। बेबी चलो को चलो। घुमाने के लेके चलते हैं। हाँ वाह। हाँ, चलो बेबी को वो लेके देखो, ये चलते हैं। ट्रैक्टर भी बहुत अच्छा लग रहा है ना। ओ बेबी हाँ बैठो। हाँ, बिल्कुल। अरे जल्दी बैठो, चलो। अरे तुम तो ट्रैक्टर वाले के ऊपर ही बैठ गए। चलो अरे चलो, कोई कोई बात बात नहीं, नहीं। चलो चलो चलो। चलो। अरे ये देखो, ओ ये गंदे ये क्या? ये गंदे जानवर हैं। ये बार बार किसी ना हाँ, किसी को ये बहुत परेशान ही करते बुरे हैं। हैं, सच कह रहे हो तुम तो। हाँ, ये बार बार ना किसी को परेशान करते हैं। देखो अभी कि बेबी इन्होंने को किसको बचाना पकड़ा होगा। हुआ है। छोटे बेबी को पकड़ा है, कितना ओ प्यारा लग रहा है ये छोटा ये बेबी। क्या? छोटा बेबी तो बहुत ही ज्यादा रो रहा है। हाँ, हमें इसकी मदद करनी चाहिए ना। हाँ हाँ, हम इसकी मदद करते हैं। चलो चलो चलो। चलो, मंकी मामा के पास चलते हैं जल्दी चलो से। चलो चलो चलो, जल्दी करते मंकी हैं। मामा, अब अपनी गन दो, बेबी को बचाना है। हाँ हाँ, तुम ले जाओ, जल्दी जाओ जल्दी जाओ। चलो, उन जानवरों को भगाते हैं वहां से। चलो। चलो, इन दोनों को जल्दी से मार देते हैं। बदतमीज लॉयन, तुम बहुत ही बुरे हो। चलो यहाँ से, तुम जंगल में भाग जाओ। टाइगर तुम भी जाओ, टाइगर। ओ चलो चलो, हमने चलो बेबी को चलो, बचा लिया। थैंक यू बंदर मामा। चलो चलो बेबी, तुम भी हमारे साथ घूमने चलो। हाँ हाँ, देखो वहाँ पे बड़ा बेबी भी है, तुम उसके साथ अपने साथ चलो। चलो चलो, अब चलो, तुम्हें घुमाने लेके वाह, चलते तुम हैं। दोनों चलो तो मस्त लग रहे हो। चलो। वाह, चलो हम आगे चलते हैं। ओ ओ ये नो, क्या हुआ ये है यहाँ जेसीबी पे? कितनी गंदी है। ये देखो, ये रेलवे ट्रैक को नुकसान अरे कर रहा जेसीबी, है। तुम पागल हो गए होगा, तुम कहीं भी खुदाई करने लग जाते हो। यहाँ पे देखो रेलवे वो ट्रैक था, देखो, तुमने क्या कर ब्लू दिया यहाँ कलर पे। की गाड़ी को भी नुकसान कर रहा है, वो पलट जाएगी। ओ जेसीबी, क्या कर रहे हो तुम यहाँ पे? हट जाओ यहाँ से, जल्दी हट जाओ। बहुत ही बुरे हो तुम। हाँ, नहीं तो ब्लू कलर की गाड़ी भी पलट जाएगी ना। हट जाओ, चलो हाँ यहाँ से, हाँ, हटो देखो हटो। तुमने कितना नुकसान पहुंचाया है। यहाँ पे रेलवे की पटरी तुमने तोड़ दिया है। हाँ, हटो यहाँ से, हटो, चलो जाओ, तुम जाओ। हाँ चलो चलो, जेसीबी वहां पे जाकर खड़ी हो गई है। ओ हाँ, ब्लू गाड़ी, एक वाओ। काम करो, तुम हमें चल के दिखाओ पटरी पे। वाह। कितनी अच्छी लग रही है। ओ ये क्या? पटरी तो हिल रही है, लगता है जेबीसीबी ने इसको नुकसान कर दिया है। हाँ, इसको तो ठीक करना पड़ेगा। कोई कोई बात नहीं, नहीं। बाद में ठीक कर देंगे। चलो चलो। वाओ, चलो चलो, वाह, कितना अब अच्छी लग चलते रही है। हैं। चलो बेबी। वाओ, चलो बेबी। ओह ओ वाओ, ओ देखो कितनी अच्छी गाड़ियां हैं ना यहाँ पे। मुझे तो वाइट वाली गाड़ी ओ चाहिए। मुझे तो येलो वाली चाहिए। मुझे वाइट वाली बहुत पसंद है। मुझे येलो वाली बहुत पसंद है। मुझे वाइट वाली गाड़ी चाहिए। चलो वाह, लेते दोनों हैं। गाड़ियाँ कितनी अच्छी ये लग रही हैं। ये मेरी वाइट वाली गाड़ी है, मेरी ओहो, वाइट वाली गाड़ी। गुड गुड गुड। वो ये मेरी येलो वाली गाड़ी। ये रेस रेस लगाते हैं। मैं जीतूंगी, मैं नहीं नहीं, जीतूंगी। मैं जीतूंगा मैं जीतूंगा। मैं जीतूंगी। मैं जीतूंगा।
देखो मेरी व्हाइट वाली गाड़ी जीतेगी। देखो देखो मेरी येलो वाली गाड़ी जीतेगी। चलो व्हाइट चलो वाली व्हाइट चलो। वाली ओ ये क्या, वो ये टक्कर हो गई देखा, येलो वाली देखा, गाड़ी की तो। मेरी व्हाइट वाली गाड़ी जीत गई। चलो चलो आगे बेबी, चलते हैं। आगे चलते हैं। ओ ओ हम तो हवाई अड्डे पहुंच गए बेबी। हाँ देख, ये हेलीकॉप्टर कितनी अच्छी लग रही है हाँ ना? हाँ देखो कितने अच्छे लग रहे हैं। ओ मुझे तो पिंक वाला बहुत पसंद है। ये देखो इसकी पंखुड़ियाँ कैसे कर रही हैं, कैसे घूम रही है। गुड तो गुड उड़ गुड जाएगा। गुड। ओ जल्दी वाह देखो। कितनी अच्छी लग रही है ना? हाँ वो तो उड़ गया। देखो देखो दूसरे वाले को देखते हैं अब। हाँ दूसरे वाला चल पाता है या नहीं? अरे ओ ये हाँ भी हाँ चल रहा ये है, भी ये चल भी रहा है। ये भी अच्छा है ना? ओ ये दोनों ही उड़ गए। चलो चलो बेबी हाँ हम आगे आगे चलते हैं, चलो आगे चलते हैं। वाओ। ओ ये देखो यहाँ पे तो फाइट हो रही है। ओ, नहीं नहीं यहाँ पे कुश्ती हो रही है। हाँ हाँ मैं वही बोल रही हूँ। अच्छा कोई बात नहीं, यहाँ तो सुल्तान आया हुआ है। ओ हाँ ये देखो। ओ सुल्तान जल्दी से तुम उठा के पटक दो इन सबको। ओ हाँ जल्दी से पटको सुल्तान, हम ओ, देखेंगे फाइट। अरे नहीं नहीं ये कुश्ती नहीं हो रही, ये तो आपस में अरे लड़ रहे इन्होंने हैं। तो सड़क पे ही देखो ट्रैफिक लगा रखा है, तो सड़क ओ, पे ये लड़ तो रहे हैं, बहुत ही गंदी बुरे बात हैं, है। ये तो बहुत ही गंदे हैं डायनासोर सारे के सारे। हाँ इन्होंने सड़क पे फाइट शुरू कर दी है देखो। ओ देखो तुम्हारी वजह से कितना सारा जाम लग गया यहाँ पे। जल्दी से हट जाओ तुम लोग यहाँ पे हट से। जाओ, चलो हटो। बहुत ही हटो। बुरे हो तुम लोग। हाँ बाकी सबको जाना है, हटो यहाँ से, हटो चलो जल्दी हटो। तुम पता नहीं क्यों आपस में लड़ते रहते हो हमेशा। हट जाओ यहाँ से, चलो ओ हटो तुमने हटो तो उसका हाथ खा लिया है, बहुत ही बुरे हो तुम। हट जाओ यहाँ से, बहुत ही गंदे हाँ ये डायनासोर। बहुत गंदा है, देखो उसके हाथ को कितना ओ नुकसान अरे हुआ है। तुम चलो क्यों सो रहे हो भाई यहाँ रोड पे? चलो चलो जंगल में चलो तुम यहाँ से। अरे यहाँ नहीं सोना है, जंगल में सोना है। चलो चलो तुम सब। चलो डम्फर एक काम करो, तुम इन सबको जंगल में छोड़ के आओ हाँ और यहाँ से डंपर में रोड बिठाओ साफ इनको, करो। चलो डंपर में बैठो सारे के सारे। चलो चलो आप जल्दी से जंगल में जाओ, रोड पे कुश्ती नहीं करते, तुम सब गंदे हो। बेबी तुम इनकी तरह कभी मत करना, ओके? तुम कभी मत लड़ना, ये बहुत ही बुरे डायनासोर हैं। हाँ ये गंदे डायनासोर हैं। चलो चलो इन्होंने डम्फर इन कितना सबको ट्रैफिक कर जंगल में दिया है लेके यहाँ चलते पे। हैं। चलो इनको जंगल में लेके चलते हैं, चलो वाह, चलो। पुम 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 पुम। बूम, बूम, ओ चलो हो, रोड चलो, तो अब साफ हो ट्रैफ- गया। हाँ, वाह ट्रैफिक ट्रैफिक को- निकाल देते हैं हाँ जल्दी ट्रैफिक से। निकाल देते हैं। ओ, चलो चलो बेबी बेबी हम चलो। वापस चलते हैं आगे। और ओ, बेबी रुक जाओ, ये क्या? डायनो और उसकी मामा रोड पार कर रहे हैं, देखो दोनों कितने सुंदर लग रहे हैं। हाँ बहुत सुंदर लग रहे हैं। अभी तो ये रोड पार कर रहे हैं, लेकिन रुक जाओ बेबी, तुम थोड़ी देर यहाँ पे खड़े रहो, इनको आराम से रोड पार नहीं करने दो। हाँ ताकि इनके चोट ना लगे, नहीं तो इनको चोट लग जाएगी। तुम जाओ। वाह देखो बेबी राइनो तो वहाँ पे जम के खड़ा हो गया। लगता है बेबी राइनो जिद कर रहा है। हाँ उसका जाने का मन नहीं कर रहा ना। हाँ हाँ मम्मा इसको मम्मा क्या बोलो, कर रही है? इसको बोलो रास्ते में खड़े नहीं होते बेटा। बेबी बेबी तुम आगे चलो, क्या कर रहे हो तुम? बेबी नाइनो आगे चलो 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 हाँ चलो। ओ, चलो चलो बेबी मान गया। चलो मम्मा को भी आगे लेके चलते हैं। हाँ चलो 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 मम्मा आगे चलो। वाह, देखो हाँ रोड क्लियर हो गया बेबी। अब हाँ हम बेबी चलते चलो घूमने हैं। चलते हैं, चलो चलो। वाह आगे चलते हैं। वाह। ओ देखो हम ओ, तो अपने वापस घर आ गए। वाह ये टोकरी में बैठते हैं। ओ बेबी की बास्केट कितनी अच्छी है। चलो दोनों बेबी को इसमें बैठा देते हैं। हाँ इस बास्केट में इनका बहुत मन लगता है। हाँ ये इनकी वाह। फेवरेट बास्केट है। ओ दोनों बेबी तो बहुत ही खुश लग रहे हैं ना। हाँ ये दोनों हंस रहे हैं। ओ चलो चलो बेबी के खिलौने कहाँ पे हैं? अरे ये रे देखो, ये बेबी का फेवरेट खिलौना है। हाँ इसका पेट घूमता है ना। हाँ गुर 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 गुर। ओ चलो चलो बेबी अब एक काम करो, तुम दोनों यहाँ पे आराम से खेलो खिलौने के साथ। तब तक हम हाँ, चलते हैं। बाय। बाय।